क्या आपको पता है बड़े बड़े शिप के साइड में ऐसा छोटा सा गेट भी बनाया जाता है और कभी कभी ऊंची लहरें उठने से इस गेट से पानी जहाज के अंदर भी घुसने लगता है। तो आखिर शिप में ये छोटा सा गेट क्यों बनाया जाता है और क्या इससे जहाज डूबता नहीं है? चलिए जानते हैं। दरअसल दूसरे जहाज के साइड में बने यह गेट शिप बोर्डिंग के समय पायलट को चलते हुए शिप में चढ़ने में मदद करते हैं। इससे पायलट एक जहाज से दूसरे जहाज में भी आसानी से जा सकते हैं, लेकिन यह बहुत ही खतरनाक काम होता है। कई बार इसको करते समय पायलट पानी में भी गिर जाते हैं और ऊंची लहरों के समय पानी इस गेट से अंदर घुसता है और यह जहाज इसलिए नहीं डूबता क्योंकि यह कमरा अंदर चारों तरफ से बंद होता है। ऐसे में जब बाहर से पानी अंदर घुसता है तो वह दोबारा इसी रास्ते से बाहर निकल जाता है।